नमस्कार आपण मानकु रश्मि कुकिंग चैनल को बहुत बहुत स्वागत। आज मु जह्नीर गोटे तरकारी तैयारी करी खाइबा पई जेतिकी टेस्टी सेतिकी हेल्दी मध्य। तेबे चलंतु एही रेसिपी को स्टार्ट करिबा। प्रथमे मु एठी कड़ाई रे 2 चम्मच तेल गरम कर नेछि। तेल गरम होला परे हाफ चम्मच जीरा देबा। जीरा फुटी गलानी एबे एथिरे कंचा लंका ऐड करिबा। एबे एथिरे पियाज पकेइबा। मु एठी गोटे बड़ पियाज को एमिति छोट साइज रे काटी नेछि। पियाजर कलर चेंज हेबा पर्यंत पियाज को आमे भाजी नबा। देखंतु पियाज हे गलानी एबे एथिरे जह्नी पकेइबा। मु एठी 500 ग्राम जह्नी नेछि ताको मु चोपा छोड़ेकी एमिति छोट साइज रे काटी नेछि। एबे आमे 2 रु 3 मिनिट पर्यंत हाई फ्लेम रे जह्नी को भाजीबा पियाज सहित। देखंतु 3 मिनिट हो गलानी जह्नी पानी बाहरी गलानी। एबे एथिरे सब सुखा मसला दबा। हलदी गुंड हाफ चम्मच, लंका गुंड हाफ चम्मच और धनिया गुंड हाफ चम्मच दबा। ए सब को भल भाबरे मिसई नबा। यह जह्नीर तरकारी खाइबा पई बहुत टेस्टी लगी थाए, बहुत हेल्दी। आपण माने भी यही स्टाइल रे निश्चय थोड़े ट्राई करंतु, देखिबे बहुत टेस्टी लागिबो। एबे आमे हाई फ्लेम रे कुक करिबा पानी सुखिबा पर्यंत। देखंतु पानी सुखी गलानी। एबे एथिरे टमाटो पकेइबा। मु एठी गोटे बड़ टमाटो को बड़ बड़ साइज रे काटी नेछि। ए सब को भल भाबरे मिक्स करि नबा। एबे आमे कवर करिकी 4 रु 5 मिनिट पर्यंत मीडियम फ्लेम रे कुक करिबा। जह्नी भल भाबरे सिझी जिवो। देखंतु 3 रु 4 मिनिट हो गलानी। एबे एथिरे रसुण पकेइबा। मु एठी 4 रु 5 कोला रसुण को छेची नेछि। भल भाबरे मिसई नबा। मु ए पर्यंत एथिरे लूण ऐड करिनी, लास्ट लूण पकेइबा। एबे आमे हाई फ्लेम रे जह्नी को कुक करिबा पानी भल भाबरे सुखिबा पर्यंत। देखंतु पानी सुखी गलानी। एबे एथिरे लास्ट रे लूण पकेइबा। भल भाबरे मिसई नबा। एबे एथिरे गोटे चम्मच गरम मसला पकेइबा। भल भाबरे मिसई नबा। जह्नी भल भाबरे सिझी गलानी और जह्नी रो पानी भी सब मरी जाइछि। एही तरकारी खाइबा पई बहुत स्वाद लागिबो। देखंतु एबे तैयारी ही गला मो जह्नी तरकारी। गरम गरम भात नहले रुटी सहित सर्व करंतु, देखिबे बहुत स्वादिया लागिबो। आपण माने भी एही रेसिपी को निश्चय ट्राई करंतु और केमिति लागिला आपनका अनुभव मो सहित कमेंट रे निश्चय जणांतु। जदि मो वीडियोटी आपण मानकु भल लागि थाए वीडियो को प्लीज लाइक करिवे, आपनका फैमिली फ्रेंड सहित शेयर करिवे। जदि आपण माने मो चैनल रे नुआ अछंती ताहेले प्लीज सब्सक्राइब करि नियंतु। पुणी देखायबो गोटे नुआ वीडियो रे। रहिली नमस्कार।